पर अभी प्रॉफिटेबल सबसे बड़ी प्रॉब्लम पता है क्या चल रही है इंडिया में? मतलब अभी सबसे बड़ी, जैसे पहले चल रही थी कि वैल्यूएशन के पीछे भाग रहे थे, वो चेंज हुई है. That is very big problem in entrepreneurs today, that they start feeling that they are the next. They have cracked it. They know it all. बस मैं आज तक सीख रहा हूँ. मैंने इतनी गलतियां करता हूँ और गलतियों से सीख रहा हूँ, लोगों की गलतियों से सीख रहा हूँ. आई थिंक लाइफ लॉन्ग लर्नर इज समथिंग विच आई हैव ऑल्सो लर्न, दैट यू कैन नॉट लर्न. I learn a lot from my competition. I learn a lot from uh, we came, we saw, we disrupted. Somebody else can come and see and disrupt us also. So I feel, learn from people around you. I love learning from college students. I love learning from young people because बहुत जो एनर्जी उनमें होती है ना, जो नई चीज़ें होती हैं, वो नए, मैं कॉलेजेस जाता हूँ ना, मैं लोगों से, मैं लोग सोचते हैं वो मेरे से सीखेंगे, मैं उनसे सीख के आ रहा होता हूँ.